नमस्कार। आज आपको लेके आए हैं कफ़ ड्रॉप्स की दुनिया में। ये कफ़ ड्रॉप्स हैं जो बाज़ार में मिलती हैं, और भी कंपनियों की आती होंगी लेकिन मैं इतनी ही प्राप्त कर पाया। ये है कॉफलेट। ये कॉफलेट हिमालय द्वारा जारी की कफ़ ड्रॉप है। लॉजेंसेस हैं, 10 ड्रॉप्स हैं एक बॉक्स में, 20 रुपीज़ इसकी कीमत है। और ये है स्ट्रेप्सिल्स, पुराना नाम है, आप सब जानते ही होंगे। ये आज भी मिलता है स्ट्रेप्सिल्स। ये एल्केम कंपनी द्वारा जारी की गई एल्कोफ है। आप ये देखें, एल्कोफ है, एल्केम कंपनी द्वारा जारी गई। ये भी लॉजेंसेस हैं। ये हनी टच हैं, डाबर कंपनी द्वारा। 3 फ्लेवर में आती हैं, जिंजर में, लेमन में, तुलसी में। ये विक्स है, ये भी 3 फ्लेवर में आती है, आप ध्यान से देखें। ये है मेंथोल, जिंजर और हनी में। तो ये है पूरी दुनिया लॉजेंसेस की। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब